जब आपकी फीमेल पैरेट अपना पहला अंडा लेकर देती है तो इन 5 टिप्स को लाजमी फॉलो करना, वरना क्या नुकसान होगा। या तो आपकी फीमेल पैरेट मर जाएगी, या अंडा बाहर फेंक देगी, या अंडा अनफर्टाइल हो जाएगा, या अंडे के अंदर बच्चा बन के मर जाएगा। याद रखिएगा, जब भी फीमेल पैरेट अपना पहला अंडा ले करती है तो उसमें हाई वॉल्यूम की कैल्शियम की कमी हो जाती है। तो सबसे पहले टिप में हमने अपने बर्ड को मियारी कैल्शियम चाक बेस्ट एग कटर फिश बोन मिल जाए तो, वरना मियारी कैल्शियम चाक आपने अपने परिंदे को प्रोवाइड करना है। उसके साथ आप पालक दे सकते हैं, जिसको आपने एक पेड़ के लिए एक डंडी वॉश कर लेनी है, ड्राई करके देनी है। आयरन, मिनरल्स, कैल्शियम, ये चीज़ें आपके बर्ड की कमी को दूर करेगी। और उसके साथ आप वाइटामिन्स दें, मिनरल्स दें, जिसमें वाइडालिन सिरप बड़ा अहम किरदार अदा करता है, लाइजोवेट सिरप बड़ा अहम किरदार अदा करता है। इसको आपने फॉलो कर लेना है। 1 चम्मच सिरप जो है वो 1 लीटर पानी में मिक्स करना है। एक दिन छोड़कर आप दे सकते हैं, बड़ा अहम किरदार अदा कर सकते हैं। 1 वीक आप यूज़ करवा लें। अब बात करते हैं दूसरे टिप की, तो वो सॉफ्ट फूड के बारे में। देखें, अगर आपके परिंदे को खुराक ही अच्छी नहीं मिल रही तो वो कैसे सर्वाइवल करेगा आपका परिंदा। तो याद रखिएगा, अपने परिंदे को बॉयल चावल दे दिए, उसके अलावा भिगो कर गंदम दे दी। छल्ली बड़ा अहम किरदार अदा करती है, यह आपकी बर्ड की वीकनेस को दूर करती है। तीसरा टिप, आपने बॉक्स को बार बार नहीं देखना, बॉक्स या कुज्जी को बार बार आपने नहीं देखना, जिससे परिंदा डिस्टर्ब हो जाता है और वो उसके उठने से हटने से अंडा अनफर्टाइल हो सकता है। 4th नंबर, केज की जगह को फिक्स कर देना है। ऐसा नहीं करना कि केज सुबह कहीं और रात को कहीं, फिक्स करना है। ये पहला जो है कानून आपने मद्देनज़र रखना है ब्रीडिंग के लिए। लास्ट वन, अपने केज के इन्वायरमेंट को बेहतर करना है, अंदर का भी और बाहर का भी। बाहर का क्या है कि बच्चे वगैरह या कोई जानवर केज को तंग ना करे, परिंदे डिस्टर्ब ना हो। अंदर का माहौल क्या, अंदर स्टिक्स का अच्छा इस्तेमाल, कुज्जी का कॉर्नर में टॉप लेवल में हैंग करना। लास्ट वन, केज के अंदर स्विंग्स का इस्तेमाल या स्टैंड का, जिससे परिंदा फ्लाई करता है, इंजॉय करता है और हैप्पी रहता है केज के अंदर। जितना आपका बर्ड केज के अंदर हैप्पी रहेगा उतना आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ये याद रखिएगा। जाने से पहले अगर आप हमारे से बर्ड्स का कैल्शियम, वाइटामिन, मेडिकल बॉक्स, बर्तन, दाना साफ करने वाली मशीन, अंडों में से चूजे निकालने वाली मशीन, झूले, स्टैंड, कुछ भी लेना चाहें, कॉन्टैक्ट करें 0347 442 111 7 पर और अपना ऑर्डर बुक करवाएं। थैंक यू सो मच। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।